माय यूट्यूब फैमिली। तो आज के दिन की शुरुआत हुई थी मेरी यहाँ ब्रेकफास्ट बनाने से, क्योंकि अवैन के पापा ने बोला कि आज उन्हें जल्दी ऑफिस जाना है। तो फिर क्या, सबसे पहले मैं किचन में आई और मैंने देखा फ्रिज में रखे हुए हैं चने। ऐसे तो ये कोई चने खाने वाला था नहीं, तो फिर मैंने इन्हें किया सबसे पहले फ्राई। और फ्राई करने के बाद यहाँ से अवैन के पापा के लिए मसाले वाला पराठा। तो बस सबसे पहले उनके लिए ब्रेकफास्ट की प्लेट लगाई और उन्हें ब्रेकफास्ट कराया, और उसके बाद मैं लग गई थी लंच बनाने की तैयारी करने में। तो आज की लंच के लिए मैंने बनाई थी अरहर की दाल और ये मिक्स वेज। फ्रिज में कुछ सब्जियां पड़ी थी थोड़ी थोड़ी, तो मैंने सोचा चलो इन सब्जियों को मिक्स करके ही ना एक सब्जी बना देती हूँ। तो बस इन सब्जियों को मैंने चॉप करके इसकी सब्जी बनाई और साथ में लगाया अपनी दाल में तड़का। उसके बाद गरम गरम सेकी रोटियां सबके लिए। तो वैसे आज आपने लंच में क्या खाया, कमेंट में बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो